एक बार की बात है, एक कुत्ता बहुत भूखा था। वह इधर उधर भटक रहा था। तभी उसे एक दुकान के बाहर एक हड्डी मिल गई। वह हड्डी को मुंह में दबाकर खुश हो गया और अपने घर की ओर चल पड़ा। रास्ते में उसे एक नदी पार करनी थी। जब वह पुल पर पहुंचा तो उसने पानी में अपनी परछाई देखी। उसे लगा कि पानी में दूसरा कुत्ता है जिसके मुंह में भी हड्डी है। वह लालच में आ गया और सोचने लगा, अगर मैं उस कुत्ते की हड्डी भी ले लूं तो मेरे पास दो हड्डियां हो जाएंगी। ये सोचकर उसने भौंकते हुए अपनी मुंह खोल दी, जिससे उसकी अपनी हड्डी नदी में गिर गई और बह गई। अब उसके पास कुछ भी नहीं बचा। वह बहुत दुखी होकर खाली पेट वापस लौट गया। अगर तुम अपनी मां से प्यार करते हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना।